अरे अरे प्यारे बच्चों, देखो देखो। यहाँ पे हल्क और थॉनस यहाँ पे इन जोकरों के खिनाच को देख रहे हैं। देखो देखो, यहाँ पे तो इतने सारे जानवर डांस कर रहे हैं और डोरेमोन और जोकर यहाँ पे ढोलक बजा रहे हैं। अरे अरे हल्क और थॉनस, तुम बैठे रहो। देखो बच्चों, यहाँ पे तो हमारे जानवरों को इन चोरों ने घेर लिया। अरे अरे, ये जानवर तो हमारे सर्कस में आने वाले थे, लेकिन बच्चों देखो, रास्ते में इन चोरों ने इस ट्रक को लगा दिया और हमारे सारे जानवरों को देखो देखो ट्रक में लोड भी कर लिया। अरे बच्चों, अब क्या करें? देखो, ये जानवर को लेके चले गए। अरे अरे हल्क भाई, चलो चलो, और थोनस भाई, वो हमारे जानवरों को चोर उठा के ले गए ट्रक में। अरे अरे, तुम यहीं पर रहो। चलो चलो हल्क और थोनस, अपने ट्रैक्टर को लेके चलो हल्क भाई। चलो बच्चों, हल्क भाई को बैठा देते हैं। अरे अरे थोनस, तुम पीछे ट्रॉली में बैठ जाओ। प्यारे बच्चों, चलो चलो, हल्क भाई को ट्रैक्टर को लेके चलते हैं, उस चोरों को पकड़ेंगे। चलो चलो बच्चों। अरे अरे रुको रुको हल्क भाई, देखो देखो, यहीं पर खड़े रहो। देखो देखो, आगे तो मिलिट्री का टैंक खड़ा हुआ है और उसके ऊपर तो एक गाड़ी भी पड़ा हुआ है। लेकिन देखो, उन चोरों ने तो ये गाड़ी भी तोड़ दिया। अरे, ये तो टायर किसके हैं? देखो बच्चों, यहाँ पे तो दो दो टायर डला हुआ है। देखो बच्चों, ये क्या, यहाँ पे तो एक मिलिट्री का बॉक्स डला है। और ये क्या, ये ट्रॉली के नीचे तो दो दो पहिए रखे हुए हैं। ओहो बच्चों, देखो, इस ट्रक के आगे का पहिया ये रहे। चलो चलो प्यारे बच्चों, इन पहियों को इनमें लगा देते हैं ताकि ये ट्रक बनके रेडी हो जाए। लेकिन बच्चों देखो, इस ट्रक का तो ट्रॉली ही नहीं है। देखो, इसका ट्रॉली तो वो चोर चुरा के ले गए। अब क्या करें? अरे अरे, ये देखो, इन ट्रॉली के पहिए तो ये रहे। चलो बच्चों, हल्क भाई, तुम इस ट्रॉली को बना देते हैं। चलो बच्चों, इस ट्रॉली के पहिए को लगा के ट्रॉली को ठीक कर देते हैं। वाह, देखो बच्चों, ये तो बनके रेडी हो गई। लेकिन हमें ये क्या दिखा, यहाँ पे तो ये मिलिट्री की गाड़ी छोटी जीप को लेके जा रही थी, लेकिन उसमें तो ये दो दो पहिए रखे हुए हैं। पता नहीं ये पहिए किसके हैं। और ये देखो बच्चों, ये मिलिट्री बॉक्स के नीचे क्या रखा हुआ है? ओहो, दो पहिए ये रहे। लगता है ये मिलिट्री की गाड़ी का ये पीछे का बकेट है। देखो बच्चों, ये पहिए तो हमें लेके जाने पड़ेंगे। चलो बच्चों, इनको तो यहाँ पे रख लेते हैं ट्रॉली में। और बच्चों चलो चलो, हम चलते हैं। देखो बच्चों, इनको यहीं छोड़ देते हैं और इस ट्रक को लेके चलते हैं, क्योंकि वो चोर इसकी ट्रॉली भी चुरा के ले गए। चलो चलो हल्क भाई, ट्रैक्टर को लेके चलो जल्दी जल्दी, वरना वो चोर तो और भी सारी गाड़ियों को तोड़ के ले जाएंगे। चलो चलो। अरे रुको रुको हल्क भाई, रुको रुको, ट्रैक्टर को ब्रेक लगाओ। देखो बच्चों, यहाँ पे तो आयरन मैन इतने सारे पहियों के ऊपर बैठा हुआ है, लेकिन इतने सारे पहिए ये किसके हैं? देखो बच्चों, ये किसका पहिया है? अरे अरे, ये किसका है? ये किसका है? ओहो, ये किसका है? इतने सारे रंग बिरंगे पहिए। और ये क्या, यहाँ पे तो मोस्टर गाड़ी रखी हुई है दो दो। लेकिन बच्चों, यहाँ पे तो एक ट्रॉली भी रखा हुआ है। देखो, ओहो, इस ट्रॉली के नीचे तो दो दो पहिए रखे हुए हैं। ओहो, तीन तीन पहिए। प्यारे बच्चों देखो, ये सारे रंग बिरंगे पहिए किस गाड़ियों के हैं? चलो चलो, हमें तो पता करना पड़ेगा। लेकिन इस मोस्टर ट्रक के टायर तो हमारे ट्रॉली में लोड हैं। चलो चलो, देखो बच्चों, इस ट्रॉली को इसमें लगा देते हैं। देखो, इस ट्रक की ट्रॉली तो हमें यहाँ मिल गई, वो चोर यहीं पर छोड़ के चले गए। देखो बच्चों, ये वाले टायर है ना, ये तो इस वाले मोस्टर ट्रक के हैं। चलो चलो, इन टायर को इस मोस्टर ट्रक में लगा देते हैं। देखो बच्चों, ये मोस्टर ट्रक में टायर तो हमने लगा दिए, मोस्टर ट्रक भी बन गया। लेकिन अभी दूसरे वाले मोस्टर ट्रक के टायर भी हमें लगाने होंगे। देखो बच्चों, चलो चलो, इसके भी टायर हमने लगा दिए। वाह बच्चों, ये देखो, मोस्टर ट्रक तो बन के रेडी हो गया, लेकिन इतने सारे टायर, ये किसके टायर हैं? चलो चलो, इनको तो हमें ट्रॉली में लोड करना पड़ेगा और पता करना पड़ेगा वो चोर
इतनी सारे टायर यहाँ पे क्यों छोड़ गए और ये किन गाड़ियों के टायर हैं। चलो चलो हल्क भाई, अब अपने ट्रैक्टर को लेके चलो। अरे रुको रुको हल्क भाई, रुको रुको, देखो देखो बच्चों, यहाँ पे तो एक अंकल जी के ट्रैक्टर के टायर ही नहीं हैं। बच्चों देखो, आगे के टायर नहीं है इसको यहाँ रख देते हैं। अरे अरे, इधर तो शेर, ये जेसीबी शेर को ऊपर रख रही थी, लगता है ये वो सर्कस में जा रहे थे। तभी देखो बच्चों, इस जेसीबी के भी टायर तोड़ दिए और ये ट्रक के भी टायर टूट गए। अब क्या करें बच्चों, ये देखो इसके भी टायर टूट गए, इसको यहाँ रख देते हैं। देखो देखो, इन तीनों गाड़ियों के आगे के टायर टूट गए। देखो इस जेसीबी का भी टायर टूटा हुआ है। अरे बच्चों देखो, वो सर्कस का जो चोर थे ना, वो जानवरों को यहाँ छोड़ गए। अरे अरे, लगता है यहाँ पे उनका झगड़ा हुआ है। अरे अरे, देखो बच्चों, हमें तो इन पहियों को पहले लगाना होगा और इन गाड़ियों को ठीक करना होगा। चलो चलो बच्चों, इनको ठीक कर देते हैं। सभी पहियों को नीचे उतार लेते हैं। देखो बच्चों, इतने सारे पहिए, देखो देखो, ये तो इस वाली जेसीबी के पहिए हैं। हमें इस जेसीबी में पहियों को लगाना पड़ेगा। चलो चलो, देखो बच्चों, जेसीबी में तो पहिए लग गए, लेकिन ये वाले टायर तो इस वाली जेसीबी के हैं। देखो बच्चों, चलो चलो, हमें जेसीबी में भी टायर लगाना होगा। चलो चलो, देखो बच्चों, ये जेसीबी में भी टायर लग गया, लेकिन अंकल जी के भी ट्रैक्टर में टायर लगाना होगा। चलो बच्चों, अंकल जी के ट्रैक्टर में भी टायर को लगा देते हैं और अंकल जी के ट्रैक्टर को भी ठीक कर देते हैं। देखो, ये तो इसका ट्रक का टायर है। चलो चलो, इसको भी लगा देते हैं। वाह बच्चों, ये देखो, अंकल जी के भी ट्रैक्टर के टायर को लगाना होगा। चलो चलो, इनके भी टायर को लगा देते हैं। वाह, देखो, सभी गाड़ियों के टायर तो लग गए, लेकिन ये शेर को तो हमें यही छोड़ना पड़ेगा। अरे इसको तो ट्रक में रख देते हैं और ये सर्कस में चला जाएगा। अरे थोनस, तुम नीचे क्या कर रहे हो? देखो बच्चों, ये रहे वो चोरों की गाड़ियाँ और ये हमारे जानवर तो ये रहे। चलो चलो हल्क भाई, वो चोर तो पता नहीं कहाँ चले गए अपने ट्रक को छोड़ के। और बच्चों, लगता है उनकी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया था, तभी वो गाड़ी को यहीं छोड़ गए। अरे अरे, इनको अपने ट्रॉली में लोड कर लेते हैं और अपन सर्कस में लेके चलते हैं। चलो चलो बच्चों, ये देखो हल्क भाई, चिंता मत करो, हमारे सारे जानवर मिल गए। अरे अरे, ये देखो, दोनों चोर तो आपस में सो गए हैं। अरे बच्चों देखो, ये चोर और ड्राइवर नीचे क्या कर रहा है। अरे अरे, लगता है ये तो, अरे बच्चों, चलो चलो, इसमें रख देते हैं। अरे अरे, इसको भी लगा देते हैं। चलो बच्चों, इनको रख देते हैं और अब की बार ये चोर ऐसा नहीं करेंगे। चलो बच्चों, हल्क भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय बच्चों।